पहाड़ों के बीच बीच में से रास्ता है गाइस, शायद आपको दिख भी होगा कि नहीं, लेकिन तो मैं गिरूँ ना पहले, उससे पहले इसको नीचे से आना पड़ेगा। वीडियो को लाइक कर देना। हाँ, बैठने के लिए होते हैं। कितना मस्त जगह है यार। वैसे तो मैं यहाँ आ चुका हूँ, लेकिन फिर भी घूमने फिरने आ गया। देखो फिर चढ़ के जाना पड़ेगा। एक मिनट। हाँ, चलो चलो आ रहा है। पूरा स्टंट करना है रोहित सेट्टी बन के यहाँ पर, तो मेरी यार वाट लग गई। लवली लुक इट इज। बैक कैमरा खोल के दिखा रहा हूँ आप लोग को। और एक्सप्लोर करते हैं, फिर घूमते फिरते कूदते फानते। चलो गाइस, कैमरा ऑन करते हैं। अकॉर्डिंग टू मी पूरा ब्लॉगिंग शूट नहीं हो पाएगा, मोबाइल की बैटरी बहुत ज़्यादा डाउन हो गई। आए हैं ईयरफोन में गाना सुनते हुए और आते आते खत्म। फिर इतना वीडियो बन चुका और फोटो खिंचा चुका कि बैटरी एकदम ख़त्म हो गया। पीछे पीछे ऐसा क्या दिखा रहे हैं। वीडियो रोके मैंने कई सारी फोटो खींच ली है, आप लोग को मैं यही दिखाऊंगा। कैमरा एडजस्ट करने दीजिए। चलो स्ट्रीम करना पड़ेगा, हो जाएगा वीडियो। पीछे देखते रहो भाई, और संभल के भी चलना है। वीडियो में देखते रहा तो पूरा हाथ पर टूट जाएगा। तो हाथ से कागज में। वैसे तो ये डायलॉग है रोहित शेट्टी का, लेकिन मैंने अपना लिया कागज में का। और क्या दिखाऊं यार तुम लोग को। लाइक कर रहे हो ना, नहीं किया फिर करो लाइक, कमेंट भी करते रहो कैसा लगा। बहुत सारे लोग हैं यार, वीडियो बनाने में थोड़ा सा वो है, लेकिन पहला ब्लॉगिंग है इसलिए थोड़ा सा अच्छा भी नहीं लग रहा है। लेकिन कोई बात नहीं, बनेंगे, कोई और ब्लॉगिंग बनेगा इस चैनल पे। सब्सक्राइब जरूर कर देना। वैसे से मैं 2 चैनल पे डालूँगा, लेकिन सब्सक्राइब कर देना।
मस्त सीन है यार। इधर से आगे जाएगा, नहीं जाने तो छोड़ो। हाँ इससे आगे जाने में डर लग रहा है। की फैमिली इधर रहती है। मस्त बेयर ग्रिल्स यहीं आता होगा अपने वीडियो शूट करने के लिए। बेयर ग्रिल्स जंगल इलाका और यहाँ पर जानवर भी रहते हैं। तो यहाँ पर अभी हम राजधानी देवदरी में आए थे, अब इसमें आ गए हैं देवदरी में और आप देख सकते हैं इधर पूरा जंगल ही जंगल है। क्या मस्त है यार, देखो पूरा पहाड़ी इलाका। और यहाँ कहते हैं कि अगर जो झरना बह रहा पानी अगर पत्थर फेंकोगे आप तो लगेगा कि नीचे नहीं पास ही गिर रहा है आपके। अच्छा ऊपर से आसपास दिखाते हैं। ऐसे बहुत कम लोग आते हैं इधर, लेकिन टेरिस वहाँ पर है और वहाँ पर बहुत सारे लोग हैं। और ऊपर ले जाकर मैं कुछ बोलूँगा यार नहीं, आप लोग सिर्फ दिखा दूँगा, ठीक है। और जब तक और कहीं दिखाते हैं, ये पूरा जंगल ही है और कुछ नहीं, पहाड़ी इलाका ही है। आगे चले, आगे का आश्रम है, उधर जाने लायक भी नहीं है, अनवांटेड लोग हैं वहाँ पर। नहीं चलो इधर ही, उधर चलते हैं। अच्छा अपनी गाड़ी इधर पार्कड है और हम इधर मजे ले रहे हैं। अच्छा इधर से दिखाते हैं अपना। चलो ऊपर चलते हैं फिर ना। ओके फीट ऊंची मस्ती में यार। यहाँ से पैकअप का प्लान बन रहा है, लोग निकलने वाले हैं। इसलिए अच्छा सोचा कि आपको दिखा दूँ। पापा ने कहा चलो चल रहा है यहाँ से, चलते हैं फिर। फ्रॉम हियर
जा देखते गाड़ी।